हाय गाइस, मेरा नाम है शुभम और आज के लेसन में हम सीखेंगे कि आईफोन में कीबोर्ड के साउंड को कैसे ऑफ करते हैं। जब भी आप आईफोन में कुछ टाइप करते हैं तो टक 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 आवाज़ आती रहती है, जो कुछ लोगों को इरिटेटिंग लग सकती है, स्पेशली अगर आप व्हाट्सएप या आई मैसेज जैसी ऐप्स को यूज़ करते हैं। तो इसके दो सॉल्यूशंस है, एक टेम्प्रेरी और एक परमानेंट। आप साइड में दिए साइलेंट म्यूट स्विच को इनेबल कर सकते हैं। इसको इनेबल करते ही आपका आईफोन साइलेंट मोड पर चला जाएगा और आईफोन में कीबोर्ड की साउंड भी बंद हो जाएगी। अब मैं आपको परमानेंट मेथड बताता हूँ। आप जाओ सेटिंग्स में, फिर आप जाओ साउंड्स में, नीचे स्क्रॉल करो और यहाँ पर आपको ऑप्शन दिखेगा कीबोर्ड्स क्लिक का। इस स्विच को कर दो ऑफ। इसको बंद करते ही कीबोर्ड की साउंड बंद हो जाएगी। अगर आपको कीबोर्ड की साउंड वापस चाहिए तो इस टॉगल को सिंपली ऑन कर लेना। तो यही थी गाइस आईफोन की छोटी सी वीडियो, और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो यार सब्सक्राइब कर देना और फिर मिलेंगे।